नमस्ते भैया। नमस्ते सर, बताइए। 500 रुपए में बोट के बस मिल जाएंगे क्या? 500 के बोर्ड के बस मिलते हैं क्या? अरे प्रेम वाले तो मुमकिन है। इससे जुड़े हो? हाँ कनेक्ट तो देखो। हाँ जुड़े थे बिल्कुल जी। बोर्ड एडप से 71 में डील लेकर आए, नई डील होने वाली है। इस तरीके का कॉम्पैक्ट डिजाइन होगा, इस तरीके का एयरबड्स का डिजाइन होगा, बिल ब्रांड वारंटी के साथ में होगा। सिर्फ 500 रुपए की डील होगी। फीचर्स क्या होते हैं इसमें? 40 घंटे का टोटल बैटरी बैकअप होता है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, हाई डब्ल्यूपी टेक्नोलॉजी है, डुअल माइक के साथ में आता है। दे दूं आपसे सिर्फ 500 रुपए में। ये तो बिल करवा दो। Thank you।